ऑन है और आप ये देख सकते हैं पिक्चर आ रही है, किंतु इसमें आवाज़ नहीं आ रही। और जब ग्रिड नहीं आता है ऐसी के ऑडियो ऐसी के पिन पे, तो वाजिब है जो हम आप सभी जो है ऐसी पे शक करते हैं, तो ऐसी हमने इसका चेंज कर दिया। तब भी मेरा टीवी में साउंड नहीं आया। तो जीनर लगा हुआ है जो स्पीकर के दोनों पिन पे आता है। इसको अर्थ से ये ऐसी से तो स्पीकर का पिन आया हुआ है, एक स्पिन से और एक स्पिन से। अब मैं आपको ये बताऊं कि इसमें ये दोनों जो जीनर लगा हुआ है, इस जीनर को मैं खोल के और चेक करके मैं आपको दिखाता हूं। फिर आप देखिए कि इसमें होल कितना बड़ा था और कितना छोटा था, जो कि ढूंढने में कई टाइम लग जाता है अच्छे अच्छे मिस्त्री को। आप देख सकते हैं ये दोनों जो जीनर लगा है, इसमें देखिए दोस्तों, ये जीनर लगा हुआ था, यहाँ पे मैंने निकाल लिया है। ये आप देख सकते हैं ओपन है। आवाज आ गया इसमें।